एस्ट्रॉइड तो सीधा वेदा सिटी की तरफ ही आ रहा है। हमें सबको अलर्ट करना होगा। हेलो लड्डू सिंह जी, एक एस्ट्रॉइड सीधा वेदा सिटी की तरफ आ रहा है। सब लोगों को घर के अंदर ही रहने के लिए खबर कर दीजिए और सब लोगों को फेस मास्क लगाने के लिए बोल दीजिए ताकि वो अपनी छींकें रोक सकें। एस्ट्रॉइड आ रहा है मेरी वेदा सिटी की ओर। मैं उस एस्ट्रॉइड को छोड़ूंगा नहीं। पहले सबको खबर करता हूँ। वेदा सिटी के लोगों, सावधान हो जाओ। एक एस्ट्रॉइड हमारी सिटी की तरफ आ रहा है। सब अपने अपने घर में ही रहो और छींक रोकने के लिए फेस मास्क पहन लो। जल्दी जल्दी। ये क्या हेलो हेलो स्पेस सेंटर, मैं वेदा सिटी से शिवा बोल रहा हूँ। एक एस्ट्रॉइड हमारे शहर की तरफ बढ़ रहा है। एस्टेरॉइड को डिस्ट्रॉय करने एक एंटीडोट मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं। जब तक ये मिसाइल हिट नहीं करेगा तब तक हमें रुकना होगा। शुक्र है एस्ट्रॉइड के डिस्ट्रॉय होते ही मैं अपने गाने की प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा, वरना इस मास्क के अंदर से तो बात करना भी मुश्किल हो गया है। इनिशिएट लॉन्च पैड। गुड टू गो सर। मिसाइल बी रेडी। रेडी सर। कॉम चेक। रेडी सर। एसेट टू मिसाइल लिंक। सिक्योर सर। चेक मिसाइल फ्लेयर। गुड टू गो। लॉन्च प्रोसेस इनिशिएटेड। लॉन्चिंग इन T-10 सेकेंड। 9, 8, 7। ये क्या हो गया? हमने नेटवर्क कैसे लूज कर दिया? हमारे सैटेलाइट का कनेक्शन टूट गया है। साइंटिस्ट, वहाँ क्या हो रहा है? मिसाइल लॉन्च क्यों नहीं हो रहा? एस्टेरॉइड ने स्पेस रिसर्च सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर दिया है। सभी कम्युनिकेशन सिस्टम्स डाउन है। कम्युनिकेशन सिस्टम्स डाउन होने की वजह से मिसाइल लॉन्च नहीं हो पाया। अब हमें ही कुछ करना होगा। मैं उस सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने जा रहा हूँ। शिवा, हम भी तुम्हारे साथ हैं शिवा। हम भी तुम्हारे साथ हैं शिवा। हाँ लड्डू सिंह जी, क्या आप स्पेस सेंटर से एंटीडोट की मिसाइल लेकर मेरे घर तक पहुँच पाएंगे? ओके शिवा, ओके। शिवा, मिसाइल्स मिल गए। मुझे स्पेसशिप को कंट्रोल करने के लिए तुम्हारी मदद चाहिए। हम सब तुम्हारे साथ स्पेस में चलेंगे शिवा।
दोस्तों, तैयार हो जाओ। हम एक खतरनाक मिशन पर जा रहे हैं। शिवा, तुम साथ हो तो हमें किसी भी चीज का डर नहीं। थोड़ा सा डर तो है। एस्ट्रॉइड, हम तुम्हारा खेल खत्म करने आ रहे हैं। चलो दोस्तों। बच्चे अकेले स्पेस में जाएंगे। रेवा, फ्यूल शुरू करो। यूडी, स्पीड लीवर ऊपर खींचो। आदि, सेफ्टी कंट्रोल शुरू कर दो। और से शिवा। इंजन शुरू। प्रोपेलर्स काम कर रहे हैं और अब हम लॉन्च कर रहे हैं। 3, 2, 1। हाँ,